बच्चे की बेचैनी, सीने का मसला, बच्चे के टॉन्सिल्स, बच्चे के पेट में तकलीफ़, बच्चे को बार बार बुखार होता है, ये एक तरह की समझे हर्बल एंटीबायोटिक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं हकीम रज़ा इलाही और आप देख रहे हैं हकीम रज़ा इलाही यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आपने कभी हर्बल एंटीबायोटिक सुना है? हर्बल में एंटीबायोटिक एक होता है और ये ख़ुसूसन जो बच्चों को पाउडर वाले सिरप इस्तेमाल कराए जाते हैं, अमूमन एंटीबायोटिक कराया जाता है ना, सीने का मसला, बुखार, खांसी, नज़ला, इसमें उनकी निस्बत से हर्बल में हम क्या दे सकते हैं? तो हर्बल में हमारे पास है कस्तशीरी हमने लेना है 30 ग्राम और शहद हमने लेना है 100 ग्राम। इन दोनों को मिक्स करके रख लें, मिक्स करके मिला के रख लें। और ये 6 माह का बच्चा है तो उसको आप अशहद की उंगली से बिस्मिल्लाह करके चटा दिया करें। 3 दिन, 4 दिन, 5 दिन चटाएँ, दिन में 2 बार दफ़ा चटाएँ। बच्चे की बेचैनी, सीने का मसला, बच्चे के टॉन्सिल्स, बच्चे के पेट में तकलीफ़, बच्चे को बार बार बुखार होता है, ये एक तरह की समझे हर्बल एंटीबायोटिक है। अच्छा, बड़े बच्चे हैं तो उनको आप 1 टीस्पून सुबह शाम दे सकते हैं। 1 टीस्पून सुबह शाम, ½ टीस्पून सुबह शाम, एज के लिहाज से दे सकते हैं। इसकी कोई ज़मीनी असरात नहीं है। और ये शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो दुआओं में याद करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। दुआओं में याद रखिएगा जी। अल्लाह निगहबान।